फैमिली में कार थी मैं बैग गेयर शेयर गुत्ता आंदा भी है चेक करो गुत्ता प्रोग्राम तो बढ़ गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या चाल मिलके ना साथ खैर फिटवार दोस्तों ब्लॉग बहुत इंटरेस्टिंग बड़ी मजेदार थी लाइक क्योंकि सर मेरे पीछे तो कार खड़ी है और थोड़ा भाई दा भाई मेरे भाई घर को नहीं होता। अरे कहना क्या चाहते हो नहीं होता तो मैं थोड़ा भाई मेरा भाई घर को नहीं होता खैर मस्जिद में कार मजे खींचता पे कार चलाता पे थोड़ा खिसा भी कार क्यों चलती है और मैं थोड़ा कार चलाता है मैं बहुत खुश थे मैं पहली दफ़ा कार चलाई मैं कार कना नहीं चलाई और मैं थोड़ी कार क्यों चलती फाइन बार मैं पहले दफ़ा अब आज बैठा के आया ड्राइविंग सीट तो पहले दफ़ा बंद पे ठीक है फैमिली में कार थी मैं बैग गेयर शेयर लेंदा पियां ये चेक करो पेर शेयर मेरे गेयर तो क्लच राज दबा दूँ क्योंकि मैं गड्डी रिवर्स करने वास्ते पहले रिवर्स करके पीछे नहीं उसके बाद गेयर शेयर लग जाता हूँ उन्होंने रिवर्स की थी मैंने पीछा फाइनली वारा साहब मैं निकता कि मैं ना फोर गड्डी तेज थी वेंदी है तो मैं तू निकला है ना बड़ा मजा आता पिया होने हसन अली होने मत डठा वने चेक करो मेरा गुत्ता आंदा अच्छा है मैं अंधा हूँ ये चेक करो गुत्ता गुखड़ थी है मल्ला मैंने यार भी और पता नहीं बलार क्यों थी गई है फाइनली बार असां एक जाते भाई जाते मोड़ छोड़ खाट के आ गए गड्डी रुक सी नहीं हुई तो फिर बड़ा मज़ा है चलावण ते वही चास आती पे तो हूँ मैं थकूँ एक दफ़ा बाहर तो न्यूट्रल करके दिखाऊँ ठीक है चेक करा ठीक है बाद प्रोग्राम जारी रहा या खत्म? नहीं प्रोग्राम किधर जारी रहा, प्रोग्राम तो बढ़ गया। फाइनली कार शार चला के थोड़ा भाई लैश है कार तो लोन कार शार चाबी ठीक है तो वो मज़ा ही और मैं सही दिखा ना पाए क्योंकि यार कैमरा ना बनाना भी है नाल के बंदा छंदा कौन है कम है आपको ना पड़ा मुंदा नाल के भी होवे तो बातों सही माहौल दिखाना बाहर खड़ के ड्राइव दिखावा कि बाहर मैं करता पे नेंदा पिया हाश दिखावा तो चलो ये वाला ही तो भाई दफा दिखाना चलो ठीक है।